प्रकृति से प्रेम करना चाहिए। हमें नदियों से ज्यादा खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। आज जो शहरों की स्थिति ऐसी बनी है, नदियां गंदी हो रही हैं, प्रकृति से ज्यादा छेड़छाड़ करोगे तो प्रकृति उसकी भरपाई हमारे ही साथ करेगी। और आप परिणाम भी देख रहे हैं, जो अनेक प्रकार के रोग आदि व्याधियां बढ़ रही हैं। एक बार जो कोरोना वायरस चला था, ऐसा लग रहा था कि अब कोई बचेगा ही नहीं इस दुनिया में। तो प्रकृति के संग ज्यादा खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। भगवान ने फल संरक्षित करना सिखाया, भगवान ने जल संरक्षित करना सिखाया, भगवान ने गौ सेवा करना सिखाया। गाय की सेवा करो।